जी अस्सलाम वालेकुम। निसार भाई ने जो है ना हमारे वेट्स का काम किया है, ठीक है। हमारे को मसला ये था कि गाड़ी जो है ना रेस शेस कुछ नहीं ले रही थी, ठीक है, जा ही नहीं रही थी सिरे से। कोयल शोयल का मसला था करंट का, तो उन्होंने जो है ना सारा वो ठीक किया है। और हमने 3-4 मैकेनिकों को दिखाया भी है। किसी ने कहा ये करना है, किसी ने कहा जो है ना कंप्यूटर चेंज करना है, किसी ने कहा जो है ना वायरिंग चेंज करनी है। लेकिन अल्लाह पाक के फजल से जो है ना निसार भाई ने जो है ना हमारा बहुत बड़ा मसला हल कर दिया। तो इनके यूट्यूब के चैनल को जो है ना लाइक करें, सब्सक्राइब करें और लोगों के साथ भी शेयर करें, ताकि जो है ना और लोगों को भी फ़ायदा हो। पहले जब हम गाड़ी को स्टार्ट करते थे तो गाड़ी बहुत ज़्यादा मिसिंग करती थी और गाड़ी आगे जा ही नहीं रही थी, क्योंकि ये ऑटोमेटिक है। दें एक्सीलेटर दें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। टोयोटा विट्ज़ है, 13 मॉडल है। ये गाड़ी मिसिंग कर रही है और गाड़ी रेस नहीं ले रही, चढ़ाई नहीं चढ़ रही। तो चलें इसको चेक करते हैं, इसमें क्या मसला। हमारा चेक करने का क्या तरीका है? विदाउट स्कैनर, यानी कि स्कैनर के बगैर हम गाड़ी को ट्रेस करते हैं, फॉल्ट चेक करते हैं, ठीक है, क्योंकि गाड़ी के अंदर फॉल्ट क्या है, ठीक है। तो इसके लिए हम चेक करते हैं, गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं। गाड़ी को स्टार्ट करने के बाद हम फॉल्ट चेक करेंगे। कैसे कैसे चेक करेंगे, क्या तरीका है, आप भी देख लें, ठीक है। जैसे ही देखें गाड़ी स्टार्ट होगी, अब हम इसके एक एक वायर उतार के चेक करेंगे। सबसे पहले हम इंजेक्टर की और गाड़ी के इंजन में कितनी वाइब्रेशन हो रही है, उतारो। ये हमने उतारा और बंद हो गई है गाड़ी, ठीक है। इसको वापस लगाते हैं, इसका मतलब ये ठीक है। फिर स्टार्ट करेंगे और अब इसी दूसरे को उतारेंगे। इसका मतलब है ये दूसरा भी ठीक है, काम कर रहा है, यानी कि ये दोनों सिलेंडर काम कर रहे हैं, ठीक है। अब हम इसका तीसरे सिलेंडर को चेक करेंगे, क्या उसमें भी इसी तरह से ठीक आ रहा है। अब तीसरे को उतारो। अब जब हम तीसरे सिलेंडर को उतार रहे हैं तो गाड़ी बंद नहीं हो रही, ठीक है। अब हम इसके स्पार्क प्लग को भी चेक करेंगे, इसकी इग्निशन कोयल को भी चेक करेंगे, इसको भी चेक करेंगे। अब इसमें मसला किस में आ रहा है, अब इसके हम करंट को चेक कर लेंगे, ठीक है। करंट को सबसे पहले हम इसके जो इंजेक्टर का करंट है उसको चेक कर लेते हैं। तो उसके बाद हम दूसरे स्टेप पर जाएंगे, उसके स्पार्क प्लग को भी चेक करेंगे, इग्निशन कोयल की भी चेक करेंगे। इंजेक्टर भी ख़राब हो सकता है, साथ साथ में इसको चेक करते हैं। तो इसके लिए एक वायर का टुकड़ा लें, एक इंजेक्टर में यहाँ पर लगाएं, ठीक है, इसके अंदर ये देखें यहाँ पर, और यहाँ से टेस्टर को इसके आगे लगा दें। उसके बाद हम टेस्टर को इस सुराख में लगाएंगे तो देखेंगे टेस्टर जल रहा है या नहीं जल रहा। फिलहाल टेस्टर नहीं जल रहा। ऑन करें गाड़ी का स्विच ऑन कर दें। अब हम इसका इस तरह से, तो हमने इसके पल्स चेक किए हैं, यानी कि इसके जो अर्थ होते हैं वो चेक किए हैं, वो नहीं आ रहा है इस तरह से। अब इसका करंट चेक कर लेते हैं कि इसमें करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है। इसका जो इंजेक्टर है, ठीक है, तो इंजेक्टर में इसका करंट चेक करने का क्या तरीका है। तो यहाँ पर हम इसको किसी जगह में अर्थ कर लेते हैं, ठीक है। ये टेस्टर को पकड़ो, स्विच ऑन है, चेक करो। हाँ, देखें इसमें करंट आ रहा है, ठीक है। अब दूसरे में लगाओ, इसमें पल्स है और इसमें करंट है, ठीक है। इसका मतलब इसमें करंट आ रहा है। अब हम इसको स्टार्ट करके फिर से चेक करेंगे इसमें पल्स आ रहे हैं या नहीं आ रहे, इसमें क्या मसला है कि पल्स क्यों नहीं आ रहे। मारें, चलो जी, चलो मारें गाड़ी को। अब इसमें यानी कि पल्स, यानी कि पहले इसके पल्स आके तो चले गए, ठीक है। अब देखें, अब गाड़ी स्टार्ट है तो नहीं आ रहे, फिर मारें। एक्सीलेटर दें गाड़ी को। बस बंद कर दें। अच्छा, तो दोस्तों जैसा कि पहले आपको हमने दिखाया था कि गाड़ी मिसिंग कर रही थी, ये बड़ा एक अहम मसला है कि क्योंकि मैंने 2-3 इलेक्ट्रिशियनों से भी रब्ता किया था, तो उन्होंने कहा जी इसका एसीएम ख़राब है, एसीएम चेंज करना पड़ेगा, यानी कि कंप्यूटर इसका चेंज करना पड़ेगा, कंप्यूटर में प्रॉब्लम आ गई है। तो अब ये प्रॉब्लम क्या थी, इसके जो कि इसके 3 नंबर इंजेक्टर में पल्स नहीं आ रहे थे और हमने इसको काफ़ी, यानी कि हमारे पास स्कैनर तो था नहीं है, स्कैनर के बगैर हमने इसको चेक किया। हमारे चेक करने के बाद हम जिस नतीजे पर पहुँचे, अभी गाड़ी बिल्कुल ठीक हो गई है, तो हम स्टार्ट करके आपको गाड़ी को दिखाएंगे भी, ठीक है। तो इसमें मसला क्या था, अगर आपके साथ कभी भी मसला आ जाए ना, तो इस तरह से पल्स ना आ रहा हो, तो बाकी दोनों में आ रहे हों, एक में ना आ रहा हो, ठीक है, और ख़ास करके इंजेक्टर में। अभी ये तारें शारें देखें सारी खुली हुई हैं, ये सारी। तो आपने क्या चीज़ चेक करनी है, यानी कि पल्स वगैरह चेक करने का मैं तरीका भी आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। दोनों में वायर लगाएंगे यहाँ पर, ऐसे देखें। अभी गाड़ी को स्टार्ट करें। अगर गाड़ी स्टार्ट करने पे
इस तरह से टेस्टर जलने लग जाए, ठीक है, ये देखें ये जल रहा है, जैसे देखें इस तरह से अगर जलने लग जाए तो इसमें समझ लें पल्स और करंट दोनों आ रहे हैं। अगर ये इस तरह से ना जले, ठीक है, इस तरह से देखें, बंद करें अभी गाड़ी को, स्विच ऑन रखें, स्विच ऑन करें, ठीक है, एक स्विच का करंट होगा, ये देखें, ये इसका स्विच का करंट है, मीटर यहाँ टेस्टर में जला रहा हूँ, यहाँ स्विच ऑफ करें, स्विच ऑफ करें, ऑन करें, ये देखिए इसमें करंट, ये इसका करंट हो गया, इग्निशन का करंट होता है। ये जो ईसीएम का जो पल्स होते हैं ये ईसीएम से आते हैं, ठीक है, डायरेक्ट आते हैं। अगर इसमें भी करंट नहीं आएगा इसकी इग्निशन में और यहाँ पर पल्स नहीं आएंगे। ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी आपके साथ शेयर करनी थी, और गाड़ी वालों से भी हम बात कर लेंगे अगर ये बात करना चाहें तो ये इनका क्या कहना है, ठीक है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। जो इन्फॉर्मेशन थी मैंने आपके साथ शेयर कर दी ताकि आपके साथ अगर इस तरह की कोई प्रॉब्लम पेश आ जाए तो आप इसको आसानी से हल कर सकें। जैसा कि इलेक्ट्रिशियनों ने बताया कि आप इसका ईसीएम चेंज कर दें। अगर मैं इसका ईसीएम भी चेंज कर देता तो आप तसल्ली से आपके इस तरह से करंट चेक करें। अगर दो में आ रहे हैं, सब में ग्रिपों में निकाल कर आपने टेस्टर की मदद से सब में करंट चेक कर लेना है आगे से। फिर आपने वायरिंग को चेक कर लेना है कि वायरिंग को पहले सारी चीज़ तसल्ली करें, उसके बाद आप किसी बड़े नतीजे पर पहुँचें। क्योंकि ईसीएम महंगा होता है तो आप बड़ा महंगा खर्चा पहले ना करें, पहले आप बिल्कुल अपना तसल्ली से करंट चेक करवाएँ, ठीक है। तो वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें। देखें जैसे कि हमने इसको सब चीज़ें अभी इसके बाद में आप इसके ऊपर सोल्यूशन टैप वगैरह कर देंगे। अभी हम गाड़ी को स्टार्ट करके ठीक तरह से चेक कर लेते हैं। स्टार्ट करें, अब गाड़ी बिल्कुल ठीक है, बस ठीक है, बस ठीक है, ठीक है, बस ठीक है। अब गाड़ी बिल्कुल ठीक एक्सीलेटर ले रही है। विड्थ है, ऑटोमेटिक विड्थ है, ये नहीं है कि ऑटोमेटिक नहीं है। अंदर से भी सबके इसका खोला हुआ है अभी, तो ये ऑटो है। मैं तो मतलब वो कंप्यूटर भी मंगवा रहा था और साथ में वायरिंग भी मंगवा रहा था, लेकिन अल्लाह पाक उसकी इज़्ज़त करे कि उन्होंने जो है ना सारा वो मसला हल कर दिया है, बड़े जो है ना खुशी हो उसे। तो मैं जो है ना आपको वो तजवीज़ देता हूँ कि मतलब आप और आसानी से जो है ना उसको फॉल्ट को जो है ना वो करा सके। मेहरबानी, थैंक यू। देखें जी, इनको काफ़ी प्रॉब्लम थी, परेशानी थी। अगर इनको ईसीएम चेंज करना पड़ता, कंप्यूटर चेंज करना पड़ता तो काफ़ी इनका ख़र्चा हो जाता। तो चलें, ये छोटा सा मसला था, इनकी परेशानी हल कर दी है। तो इनको जब आके अब जाकर इनको वायरिंग जो है वो चेंज करनी पड़ेगी क्योंकि इस गाड़ी की वायरिंग ठीक नहीं है। तो बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।